Tell my mama I'm sorry that I blame her. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो भाई जैसे कि आज एक हफ्ता और आज का सीन कुछ ऐसा है कि आज हम दोबारा लेने जा रहे हैं बाइक। यानी कि कल का व्लॉग में भी हम बाइक लेने गए थे और आज का भी व्लॉग में बाइक लेने जाए, लेकिन आज सीन कुछ अलग है। कल हम थोड़ा सवारी से लेने गए थे, यानी पहले गुलिस्तान है जो हैदराबाद तालुके टी मार्केट काला सब घूम फिर के लिए। आज का सीन कुछ ऐसा है कि हम जाएंगे CSD शोरूम, वहाँ से बाइक उठाएंगे और आ जाएंगे। तो आज इतनी सवारी वाली बात नहीं है। बाकी अभी यहाँ आए थे काम था शायद के गुलंगी रोड की साइड। अभी यहाँ से करीब में ही है, हमारे घर से तो काफ़ी करीब है CSD, सामने ही है गोल्ड मार्क से। बाकी अभी हम चलते हैं आगे, जाके देखते हैं क्या सीन है। Getting through, I feel like I've been on the same damn fucking loop. I know that it's all in my brain, but it's fucking true. 'Cause I can't seem to escape from the pain. I just need to break through the chains. Let me go, please let me change. Call me by a different name. I don't wanna play the game anymore. I'm just gonna. हाँ तो भाई इस वक्त हम पहुँच चुके हैं CSD, ये सामने वो वहाँ देख सकते हो। यहाँ से अभी जाए चेक करनी है क्या सूरत हाल है, स्टॉक है यानी ये अक्सर इसी तरह होता है, स्टॉक भी खत्म हो जाता है। वो एंट्रेंस वहाँ से अब जाते हैं और अब आगे देखते हैं। ये बैक पे देख सकते हैं सब भैया आए हुए हैं यहाँ पे। हाँ तो भैया हमें जो स्लिप है वो बाइक जिससे लेनी है वो तो इशू हो गई है। अब आगे अपने सिलेक्ट करनी है और लेके निकल जानी है। जैसे मैंने शुरू में बताया कल वाली कोई सवारी नहीं है, यहाँ से विंटर होना है, सिलेक्ट करनी है और निकल जाना है। बाकी गाड़ी हमने वो पार्क कर दी है यहाँ। Gonna flip over and shake out the board. I feel like one day I'll regret this, but I don't know how else I can forget this. रेड अच्छी है यार, ब्लैक अच्छी है, रेड अच्छी है क्रोम है ना क्रोम हाँ ना वो ब्लैक सही है, डबल स्टैंड। मर्जी है तुसी हुन तुसी फैसला करो पहना Don't take this life for granted, you're lucky to have landed. I know you might feel stranded, it's never how we planned it. But that's the beauty in living, you got a view you were given. Well, you can choose to just give in, or you can choose a new vision. It's never easy as it. हाँ तो भाई यहाँ पे हमने जो ब्लैक वाली बाइक थी उसको कैंसिल करके अब रेड वाली सेलेक्ट की, उसको अब वहाँ पे लेके गए। क्या पता अब क्या आगे हो, इनकी रिक्वायरमेंट्स हैं। अभी पेट्रोल तो मैं लेके आता हूँ कि हम डाल के चेक करें। हाँ तो अभी हमें जो पर्ची है वो तो मिल चुकी है, वो भी हाथ में। अब आगे जाके शायद कोई चाबी वगैरह कुछ चीज़ें और हमने लेनी है, तो अभी जाके देखते हैं। आगे गाड़ी मेरे ख्याल से वो खड़ी हुई है। Tell my mama I'm sorry that I blame her for all the shit I know that I could fix. तो अभी यहाँ पे बच गए हैं 1:11, देख सकते हो। बाकी अभी यहाँ पे थोड़ा पेपर वर्क हो रहा है हमारी बाइक के लिए, जिसमें हमें तकरीबन आधा 1 घंटा लग सकता है। उसके काफ़ी कुछ पेपर वर्क होते हैं, तो अभी वो होते हैं, फिर हम यहाँ से निकलते हैं कुछ। I'm a little fucked up, yeah. I'm a little fucked up. I'm a little fucked up, got me feeling so stuck. I think हाँ तो भाई यहाँ पे हमारे पास चेंज और बिस्कुट के नाम नहीं। जैसे हम लोग आ गए यहाँ CSD की शॉप पे, जहाँ से हमने एक बिस्कुट का बॉक्स ले लिया, उसके बदले हमें चेंज भी मिल गया 1000 का। अब वहाँ जाके हमें डाउन पेमेंट करनी है और कुछ कागजी काम है जो करके वापस आना है। तो भाई यहाँ धूप में बड़ा थकने इतना बड़ा CSD घूम घूम के अभी आगे रक्षे में बैठा हूँ मैं, और ये सिलेक्ट किए, यहाँ बैठ गए और ये बैठे हैं, ये खड़े हैं। बाकी अभी तकरीबन आधा घंटा लगेगा, तो बस फिर उसके बाद चलते हैं। बाकी स्टॉक देख सकते हैं सामने काफ़ी आया हुआ है, होंडा 125 का, 128 का और राइडर का। हाँ तो भाई फाइनली ये जो रिसीप वगैरह हैं वो लेके आ चुके हैं। हम यहाँ से अपनी बाइक में पेट्रोल डालना है और चलना है। ये देख सकते हो 200 का पेट्रोल है, ये इतना सा, यकीन कर सकते हो, खुद दिया 200 का। अब मिल गया, इसको जाके डालते हैं और लेते हैं। तो इसको लेने में भी बड़ी खवाली हुई है। ये जगह यहाँ 500 किलोमीटर बाद दोबारा आने, हमने यहाँ से ऑयल चेंज करवाने। इनको वीडियो में ले लिया क्योंकि इन्होंने मेरा सब्सक्राइबर बढ़ाया है।
Tell my mama I'm sorry that I blame her for all the shit I know that I could fix. तो यहाँ पे हमें फाइनली मिल चुकी है और यहाँ पे फर्स्ट राइड इसकी स्टार्ट हो, उसके बाद बारी मेरी है। I'm a little too much, a little too lazy. Sometimes I know why you could hate me. Say, oh, I get so angry. I'm a little fucked up. Yeah. I'm a little fucked up. I'm a little fucked up, got me feeling so stuck. I think that I'm unplugged, in my brain there's no blood. Serotonin not enough, hit my bed like a glove. And my eyes seal shut, and my mind feels numb. Give me for the things I said, I'm not mad at you. I had a really bad day, barely getting through. निकलो पहले आप लोग, खैर है दोनों साथ में बाय बाय। Feel like I've been on the same damn fucking loop. I know that it's all in my brain, but it's fucking true. 'Cause I can't seem to escape from the pain. I just need to break through the chains. Let me go, please let me change. Call me by a different name. I don't wanna play the game anymore. I'm just gonna flip over and shake out the board. I feel like one day I'll regret this, but I don't know how else I can forget this. हाँ तो यहाँ पे फाइनली घर आ गए और अंदर कर दी, और ये रही जो अभी रही है, और ये कल वाली। इसका व्लॉग नहीं देखा, काली वाली का तो जाके देख लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा। बाकी ये अभी लिए, इसका तो देख ही दिया होगा। तो पता नहीं छोटा बना है बड़ा बना है, व्लॉग कैसा बना है, बन गया तो वीडियो को लाइक चैनल सब्सक्राइब कर दो और अगले व्लॉग में मिलते हैं।